गाइस, वेलकम बैक टू अनदर न्यू व्लॉग। और आज हमने रबीउल अव्वल करीब है और रबीउल अव्वल परसों है, यकम है रबीउल अव्वल की। और सफ़र का महीना बस एक दिन रह गया, आज का और कल का। और फिर रबीउल अव्वल का सामान देखना है मेरे पास, कितना पड़ा हुआ है कितना नहीं पड़ा हुआ, लाइटें कितनी पड़ी हुई हैं, कितनी लाने वाली हैं, कितनी हैं। और फिर मल्टी प्लग देखने हैं। पिछली दफ़ा मल्टी प्लग लाए भी काफ़ी देर हो गई, 3-4 साल हो गए हैं। तो चेक करने हैं सारी। मैं जब भी लाइटें पैक करके रखता हूँ तब चेक करके रखता हूँ, जब भी खोलता हूँ जब चेक करके ही लगाता हूँ। मल्टी प्लग कोई शॉर्ट तो नहीं है। एक दफ़ा जब मैं लाइटें लगा रहा था तो शॉर्ट सर्किट हो गया था, अल्लाह ने बचाया था मैं। और बहुत बुरा शॉर्ट सर्किट हुआ था, मल्टी प्लग की तारें फट गई थी। तो उसके बाद ना मैं एक मुहाफ़िज़ होता है, मुहाफ़िज़ वो करंट को ना, जितना उसको करंट चाहिए होता है ना उतना ही मिलता है, मुहाफ़िज़। और मैंने चेक करनी है कि मेरे पास कितनी चीज़ें हैं। और फिर मेरे पास माशाल्लाह एक लाइन पाक भी है, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पाँव का निशान है, वो भी है मेरे पास। और अब तो बहुत महंगा हो गया हुआ है। और पिछले साल नहीं, 2021 में मैंने लिया था, 500 रुपये का वो लिया था मैंने। अब वो 1500-2000 रुपये का हो गया हुआ है। और उसकी लाइटें जल गई थी, तो उसकी लाइटें मैंने पिछले साल वो चेंज करवाई थी। लाइटें जल गई थी, ग्रीन कलर की, अब वो उसको मैंने मल्टी लाइटें लगवा ली हुई हैं। चलो अब देखते हैं हमारे पास सामान कितना है और कितना है, कितना लाने वाला है। चलो मैं आपको दिखाता हूँ मेरे पास क्या क्या पड़ा हुआ है। पहले मैं लाइटें लगाता होता था, दूसरी वाली सादी जो जुगनू लाइट जिसे कहते हैं, वो नहीं लगाता था, अब वो लगाता हूँ। पहले मैं लगाता हूँ सादी, फिर शालमी से लेके आया था। फिर हमारी एक इलेक्ट्रिशियन की दुकान है, वहाँ से हम लेते हैं लाइटें। फिर 180-200 की लड़ियाँ, अब तो पता नहीं कितने की, 300 की हो गई होगी, कोई बड़ी बात नहीं है। और मल्टीप्लग चेक करते हैं कि कोई ख़राब तो नहीं है, हर चीज़ चेक करके फिर लगाएंगे इंशाल्लाह। मैं खुद ही लगा ले तो हर साल मैं खुद ही लगा ले तो मुझे कोई सी इलेक्ट्रिशियन की भी ज़रूरत नहीं है। और चेक करते हैं अपना सामान कितना पड़ा हुआ है। और फिर इंशाल्लाह लगानी तो अभी नहीं है, लगाएंगे हम इंशाल्लाह 2-3 दिन तक लगाएंगे। सामान चेक करें तो हमारे पास कितना पड़ा हुआ है और कितना लाने वाला है। चले मैं आपको दिखाता हूँ मेरे पास क्या क्या है। माशाल्लाह 2 शापर पड़े हुए हैं और मेरे पास लाइटें के हैं। चले आपको दिखाता हूँ मेरे पास कौन कौन सी लाइटें पड़ी हुई हैं। लाइटें लगाते होते थे ना तो मल्टी प्लग बहुत ज़्यादा लगते थे, अब मल्टी प्लग कम लगते हैं, 2-3 लगते हैं। और अब इन्होंने हमें ये वो नहीं होता, एक लंबी सी एक वायर बनी होती है, उसमें छोटे छोटे स्विच लगे होते हैं, वो मैंने रख लिए हुए हैं। तो ये स्विच, ये मेरे पास इतने पड़े हुए हैं, ये लगाता हूँ और इसकी वजह से हम दो दो मल्टी प्लग लग जाते हैं। और इन्होंने बहुत आसानी कर दिया इन्होंने ये 2-3 साल हुए हैं इस तरह हो गया हुआ है, तो अब इन्होंने आसानी कर दी है। और एक ये है मेरे पास शॉपर, और ये मेरे पास लाइटों वाला बल्ब भी है, डॉजिंग, काफ़ी अच्छा है, ये भी मैं आपको चला के दिखाता हूँ। ब्लैक, ये अब मोटे बल्ब वाली निकल आई हुई हैं लाइटें, ये देखें, ये मैं आपको चला के दिखाता हूँ। और इसके स्विच भी अच्छे हैं। पहले स्विच होते थे वो इस तरह के होते थे पहले, अब इन्होंने इस तरह के निकाल दिए हैं, आसानी कर दी है, अब इससे लाइट हिलती भी नहीं है। ये देखें माशाल्लाह, लाइट बंद करके दिखाता हूँ आप, कितनी प्यारी लग रही है ना गाइस। अब मैं आपको ये बल्ब चला के दिखाऊंगा। ये भी लिए 2-3 साल हो गए हैं माशाल्लाह, अभी भी चल रहा है। चलें निकाल के दिखाता हूँ आपको, कितना प्यारा लग रहा है। ये मैं अभी लाइट बंद करता हूँ, ये देखो कितना प्यारा लग रहा है, ये देखें माशाल्लाह कितना प्यारा लग रहा है, इसे गली इतनी प्यारी लगेगी। ब्लैक में लाइट है और एक मेरे पास ये वाइट में है, ये वाली रोशनी भी अच्छी अच्छी है काफ़ी।
रोशनी ज़्यादा डार्क है ना। मैं सोच इस दफ़ा ना ये वाली लेके आऊँ, इनकी रोशनी ज़्यादा प्यारी है। वो भी ठीक है लेकिन ये ज़्यादा डार्क है। लाइने पाक है और पहले ही ग्रीन कलर का था, अब ये मैंने मल्टी करवा लिया हुआ है। कितना प्यारा है। 14 लड़ियाँ निकली हैं लाइटों की और एक बल्ब है मेरे पास, और काफ़ी ज़्यादा स्विच भी हैं ये, और ये पूरे हो जाएंगे। और मल्टी प्लग भी हैं, मुहाफिज 2-3 मुहाफिज पड़े हुए हैं, और काफ़ी ज़्यादा एक्सटेंशन भी पड़ी हुई हैं मेरे पास। सामान है, फिर भी 4 लड़ियाँ ले आऊँगा, 4-6 लड़ियाँ ले आऊँगा ताकि 20 पूरी हो जाएँ। रोशनी भी तो ज़्यादा लगेगी ना, खूबसूरती। सो गाइज़, कैसी लगी आपको मेरी कल वाली वीडियो? और आपने कमेंट्स में इतना कोई बताया ही नहीं, कमेंट्स नहीं करते हैं आप, और ना सब्सक्राइब करते हैं। प्लीज़ सब्सक्राइब करें। और आज का व्लॉग सिर्फ इतना ही है। और ओके, अल्लाह हाफिज़।